एलजी में देख सकते हो मेरे पास कुछ ऐसा लूज बॉक्स का स्टॉक आ चुका है। ये स्टॉक फ्रेश है, अनयूज रहता है सर, सारा का सारा वारंटी के साथ है, अनयूज फ्रेश रहेगा। और लेस की बात करूँ तो इसमें कोई डेंट कोई डैमेज नहीं है, और इसकी बॉक्स की कंडीशन आपको प्रॉपर बॉक्स पैक मिलेगा। और लेस की बात करूँ तो एलजी हो गया, सैमसंग हो गया, ये आपको डीपी प्राइस जो होती है अपना 30%, 35%, 40% तक का आपको इसमें लेस देखने को मिल जाएगा। स्टॉक चेक कर सकते हो आप।